अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है डॉक्टर असदुल्ला और आप देख रहे हैं डॉक्टर असदुल्ला असद ऑफिशियल फेसबुक पेज और यूट्यूब चैनल। आज हम आपको बताएंगे कि अगर आपके रीढ़ की हड्डी के गर्दन वाले हिस्से में या कमर वाले हिस्से में अगर कोई तकलीफ है, कोई मोड़ अपनी जगह से स्लिप हो गया है या उनके दरमियान जो डिस्क है वो अपनी जगह से स्लिप हो गई है, तो उसका ट्रीटमेंट किस तरह किया जाता है। ये हमारे पास पेशेंट है, ये हमारे पास अपर बैक पेन के लिए और लोअर बैक पेन के ट्रीटमेंट के लिए हमारे पास आए हैं। इनका हमने पहले अच्छी तरह चेकअप वगैरह कर लिया। इनके अपर बैक में कुछ ट्रिगर पॉइंट्स बने हुए हैं और लोअर बैक में इनकी रिपोर्ट्स वगैरह हमने चेक की हैं, तो उनके L4 L5 लेवल पे डिस्क प्रोट्रूजन है। अपर बैक के ट्रीटमेंट के लिए हम ड्राई नीडलिंग का इस्तेमाल करते हैं। लोअर बैक के ट्रीटमेंट के लिए हम काइरोप्रैक्टिक एडजस्टमेंट करेंगे। इधर है ये ठीक है। ठीक है, 4 जगह पे ट्रिगर पॉइंट्स बने हैं, इनकी हम ड्राई नीडलिंग करेंगे दोबारा। ठीक है, इजी है जी, दर्द तो नहीं है? नहीं। ठीक है। इनको अब हम 10 मिनट के लिए छोड़ देते हैं। अब नीडल्स को 10 मिनट हो गए हैं, अब हम इनको निकाल देते हैं। अब हम इनके नेक की, अपर बैक और लोअर बैक की एडजस्टमेंट करेंगे। बस ना नेक में तो इलाज होना है। रिकॉर्ड करें। ठीक है, लेट से इधर उल्टा किसे उल्टा पीछे करना है।
लंबा सांस लें, दोबारा सांस लें लंबा, छोड़ें, ठीक है। हाथ रखना, हाँ सांस नीचे, बॉडी लूज रिलैक्स, ऐसे, ठीक है। जब साइड की तरफ करवट, मेरी तरफ करवट लें, ठीक है, दरमियान ऐसे, ठीक है। ये बाजू निकालें, साथ नीचे रखें, बाजू की तरफ से पकड़ लें, पाँव को फोल्ड करें, ठीक है। नीचे रखने बाजू, इसको फोल्ड रखें ऐसे, बॉडी लूज, आगे आ जाए, बॉडी लूज है, लंबा सांस लें, छोड़ें, ठीक है। उस तरफ करवट लें, मेरी तरफ करवट लें, ठीक है। ये बाजू निकालें, जैसे पकड़ लें, स्टाफ को फोल्ड करें, ठीक है। नीचे कर लें बाजू, ठीक है। बॉडी लूज छोड़ें, ठीक है। सीधा लेट जाए, ये आप अब देख सकते हैं कि इनके लोअर बैक पेन की वजह से इनकी लेग लेंथ में भी थोड़ा फर्क आ गया है। राइट वाली लेग थोड़ी सी छोटी हो गई है, जो कुल्ले का जोड़ है वो थोड़ा उधर से अनबैलेंस हो गया। लेफ्ट वाली लेग थोड़ी सी बड़ी है और राइट वाली लेग थोड़ी छोटी है, ठीक है। इसको हम बराबर करते हैं, बॉडी लूज छोड़ें, थोड़ा ऊपर आ जाए, जी लेग लेंथ बराबर हो गई है, ठीक है। बॉडी लूज, ठीक है। बैठ बैठ, नेक लूज छोड़ें, अगर आपको भी गर्दन के किसी मोरे का मसला है, अपर बैक का पेन है, लोअर बैक पेन है, शियाटिक दर्द है, शियाटिका पेन है, तो आप हमारे दिए गए नंबर पर रब्ता करके अपॉइंटमेंट ले सकते हैं। अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो आप हमारे फेसबुक पेज को लाइक करें और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। शुक्रिया।